बिल्ला YouTube वीडियो देख कराटे सीख रहा था। क्योंकि मैं जानता हूँ। उसकी नाकामयाबी देख चूहे लेकिन बिल्ला अपनी मेहनत जारी रखा। तभी बिल्ला ने गलती से टीवी अपने ऊपर गिरा लिया। शेरू आया, बोलने लगा, बहुआ पीते हो सिंपल बोलो ना। तभी बिल्ला ने तीनों के तीनों का गेंद मार दिया। पहचाना मुझे? तीनों एक साथ इकट्ठे हुए। एक झाट भर का आदमी ऐसा कर कैसे सकता? एक सेकंड तभी सर। चूहे ने प्लान बताया और बोला, बिल्ला टीवी YouTube वीडियो देख कराटे सीखता है, तो क्यों ना उसके टीवी का ही गेम बजा दे, तो बिल्ला संत बन जाए। मस्त प्लान है। बिल्ला घर के बाहर अपना कलाबाजी कर रहा था। तभी एक पार्सल आया। बिल्ला ने पार्सल घर लाया और कैसेट को टीवी में लगाया। टीवी का प्रोग्राम देख बिल्ला का मूड खराब हो गया। तभी बिल्ला का मूड ठीक करने के लिए